हेलो फ्रेंड्स एंड ब्रेन गेम स्टूडेंट, आपका स्वागत है ब्रेन गेम्स की इस वीडियो में, जहां पर आज हम मास्टर मॉफिक्स एंड मिरर क्यूब को अनबॉक्स करने वाले हैं। अनबॉक्सिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज यही होता है कि आपको क्यूब एक्चुअल में कैसा होता है इसकी जानकारी मिल जाती है और आपको उसे बाय करने में आसानी हो जाती है। ये जो मैंने क्यूब खरीदे ये अमेज़ॉन से ऑनलाइन ऑर्डर किए है, जो कि अच्छी क्वालिटी के हैं और मार्केट से सस्ते प्राइस में मिले हैं। तो चलो जल्दी से हम इन क्यूब्स को अनबॉक्स करते हैं। सो फ्रेंड्स एंड ब्रेन गेम स्टूडेंट, हमने अनबॉक्स कर लिया है मास्टर मॉफिक्स एंड मिरर क्यूब को। सबसे पहले तो हम मिरर क्यूब को देख लेते हैं। मिरर क्यूब को आप देखोगे तो इसमें भी 3x3 क्यूब के जैसे 3 लेयर्स होते हैं, लेकिन मिरर क्यूब में कलर कॉम्बिनेशन नहीं होते, जो कि आप 3x3 क्यूब में कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हो। मिरर क्यूब में डिफरेंट शेप्स होते हैं, इसको आप मूव करोगे तो इसका शेप बिगड़ जाता है, लेकिन इसे भी 3x3 के जैसी सॉल्व किया जाता है। इसमें भी एक क्रॉस बनाया जाता है और सेम स्टेप फॉलो किए जाते हैं जो 3x3 में होते हैं। ये आपको सिल्वर और गोल्डन दोनों में मिल जाता है। ये जो क्यूब है वो सिल्वर है, इसे मैंने 120 में बाय किया हुआ है। मैंने सिल्वर एंड गोल्डन दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से आप इन क्यूब्स को बाय कर सकते हो। सिर्फ इनका प्राइस थोड़ा वहाँ पे वेरी हो सकता है। अब हम नेक्स्ट क्यूब की ओर बढ़ते हैं, जो मास्टर मॉफिक क्यूब है। एक स्टिकरलेस क्यूब है और इसे मैंने 200 में बाय किया हुआ है। इसे आप देखोगे थोड़ा ट्रायंगुलर शेप जैसे आपको दिखेगा। इसमें कलर कॉम्बिनेशन के साथ ही डिफरेंट शेप्स होते हैं। इसे सॉल्व करना बड़ा ही आसान होता है। इसे भी 3x3 के जैसे ही सॉल्व किया जाता है। इसमें भी एक क्रॉस बनाया जाता है और सेम स्टेप फॉलो किए जाते हैं, जो कि हम 3x3 क्यूब को सॉल्व करते वक्त करते हैं। आप इसका मूवमेंट देखोगे तो बड़ा ही स्मूथ और फास्ट है। आप मास्टर मॉफिक्स एंड मिरर क्यूब को ब्रेन गेम्स की होम ट्यूशन या फिर ऑनलाइन टीचिंग के साथ सॉल्व करना सीख सकते हो। आप 5 साल के बच्चे ही क्यों ना हो और किसी भी एज के बड़े क्यों ना हो, इसे आसानी से सॉल्व करना सीख सकते हो। इसके लिए आपको स्क्रीन पर दिख रहे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज या फिर कॉल करना होगा। तो ब्रेन गेम स्टूडेंट, जल्द से जल्द आप इसे खरीदिए और मेरे साथ सीखना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करो, ब्रेन गेम्स को सब्सक्राइब करो और नए वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करो। ओके, हैव अ नाइस डे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।